हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल गट्टू लाल। आज बच्चों के साथ हम आ गए मेले में। हिसार में ये मेला लगा हुआ है, तो मैंने सोचा वेकेशन ख़त्म होने से पहले इन बच्चों को मेले में घुमाया जाए, एंजॉय करवाया जाए। तो लो जी, आ गए हम मेले के अंदर। और फिर मैंने जानवी को कहा कि यहाँ पे डांस कर, लेकिन ये शर्मा रही थी, फिर इसने नहीं किया स्टेज पे डांस। तो और जियांश आते आते ट्रैवल करके सो गया। तो जियांश सो रहा है अपनी बुआ की गोदी में, और हम थोड़ा घूम फिर लेते हैं मेले में। इधर उधर देख रहे हैं स्टॉल में क्या कुछ है, क्या कुछ नहीं है, क्या कुछ पसंद आएगा तो लेंगे। बाकी बच्चों की पसंद का देखते हैं, कुछ अच्छा मिला तो। मोस्टली चाइनीज़ आइटम थे, तो यहाँ पे एक स्टॉल दिखा, इसमें कुछ क्यूट क्यूट आइटम थी बच्चों की, जैसे रबड़ वगैरह और फैंसी पेंसिल, काफ़ी कुछ स्टेशनरी आइटम था। स्टेशनरी आइटम बहुत सारी चीज़ें देख लो, कैसे फैंसी शॉप है ये। छोटी सी साबुन है क्यूट सी, और बच्चों का पर्स है। तो जानवी हर चीज़ टच कर कर के देख रही थी कि कौन सी चीज़ कैसी है, क्या है। बट हमें कुछ ख़ास पसंद नहीं आया, क्योंकि यूज़फुल तो होती नहीं है इतनी। बस एक बार बच्चा यूज़ करता है फिर फेंक देता है। तो यहाँ पे जियांश देख रहे हैं आज मैं कहाँ पे आ गया, घूमे घूमे करने, मम्मी के साथ, बुआ के साथ, भाई बहन के साथ। और ये जियांश की बुआ छोटा सा फ़ैन जियांश के लिए उसको हवा डाल के दिखा रही है।